उसका एहसास दिल में उतारा है जब से, उसकी रूह को भी गले लगाया है हमने। एक कातिलाना मोहब्बत इश्क तो देखो, उनके साथ गुजारे चंद लम्हों को भी फूलों की तरह किताबों में सजाया है हमने। दूर रह भी उसके बेहद करीब महसूस किया है हमने। और ए इत्तेफाक ए ज़िंदगी तो देखो कि यार है वो और मेरा, और प्यार भी। इसलिए तो सारी रंजिशें और मोहब्बत उसके नाम की। अगर फिदा हैं वो मुझ पे तो मैं भी उस पे फिदा होना चाहता हूँ। उसके बिना बोले ही उसके हर मर्ज की दवा बनना चाहता हूँ। मैं भी उसकी ही तरह उस पे फिदा होना चाहता हूँ। तन्हाई की लिखावट। लिखना चाहूँ तो हर एक अल्फाज की शायरी लिख दूँ, पर जब भी लिखूँ शायरी तो अल्फाज लिख जाते हैं। वक्त लिखूँ तो हालात लिख जाते हैं। कुछ इस तरह वाकिफ़ है मुझसे मेरी कलम। अगर इश्क लिखूँ तो इनकलाब लिख जाता है। अगर इश्क लिखूँ तो इनकलाब लिख जाता है। तन्हाई ने कुछ इस तरह जकड़ा है हमें, तन्हाई ने कुछ इस तरह जकड़ा है हमको कि अल्फाज हमसे बयां नहीं होते। अगर समझ आए तन्हाई हमारी तो ज़रा हमें भी बताना। अधूरी कहानी। जब जाने दो न ज़रूरी तो नहीं कि हर मोहब्बत पूरी हो, और हर प्यार करने वाले साथ ही रहें। आज फिर वो बीते लम्हे याद आ रहे हैं, उन गुमनाम यादों से फिर सता रहे हैं। जानते हैं कि भुला देना फितरत है उनकी, तो याद रखना मिजाज है हमारा। अब ए तन्हाई हमारी मोहब्बत है और वो यादें सहारा। इस गुमनाम गली में कुछ इस तरह खो गया है कि इस खामोशी से लगाव सा हो गया है। अब कोई निकाल पाए इस खामोशी को जंगल से हमें, तो उस अधूरी कहानी को मुकम्मल करना चाहेंगे हम। बातों ही बातों में आज उसने मुझे पूछ ही लिया कि आखिर तुम्हारे लिए कौन हूँ मैं। चेहरे पे हल्की सी मुस्कान के साथ कुछ यूँ जवाब दिया उन्हें कि सुकून हो तुम। सर्द रातों के बाद सुबह की सूरज की पहली किरण हो तुम। चिलचिलाती धूप में जो ठंडक दी वो पवन हो तुम। जिसे अखबार में पढ़ के सुकून मिले वो खबर हो तुम। रोज़ जिसे देख के दिन बन जाए वो शहर हो तुम। सारा दिन काम करने के बाद जिस घर को लौटे इंसान वो घर हो तुम। मेरे अधूरे ख्वाब का भंवर हो तुम। पूछ तो दिया तुमने यही कि कौन है हम। अब समझ आया कि क्यों कहता हूँ कि सुकून हो तुम। खाली कमरा दिल मेरा, केवल दरवाजे पर तुम्हारा नाम लिखा है। और हाँ, सामने वाली दीवार पर तुम्हारी मुस्कुराती, शर्माती और चिड़चिड़ाती हुई न जाने कितनी तस्वीर लगी हैं, जिसे कमरे में घुसते ही देखकर मानो ऐसा आभास होता है जैसे तुम साथ ही हो। बाएं तरफ वाली दीवार पर वो कस्में लिखी हुई हैं, वो सुख दुख में साथ निभाने वाली कस्में। वो खुद से पहले एक दूसरे की सोचने वाली कस्में, और न जाने कितने अनंत कस्में जो हमने खाई थीं। दाएं तरफ वाली दीवार मैंने खाली रखी है उन गलतियों को लिखने के लिए जो बेवक्त हमारे हिच का कारण बनती हैं। छत को मैंने तुम्हारी पसंदीदा लाल रंग की चुनरी से सजाया है, जिन्हें बाजार में लगे देख तुम खिलखिला उठती थी। फर्श पर मैंने तुम्हारे पसंदीदा गुलाब के फूल की पंखुड़ियों को बिखेरा है,
जिनका स्पर्श मात्र ही मन लाभान्वित कर देता है। चारों कोनों में मैंने तुम्हारी पसंदीदा रात की रानी के फूलों की खुशबू को छीटा है, जिसके सांसों में मिलते ही ऐसा प्रतीत होता है कि मानो सब कुछ भूल जाए और प्रकृति की गोद में सो जाए। काफ़ी कुछ है दिल में मेरे, फिर भी खाली कमरा दिल मेरा। वो कंगन वाले को अपनी कलाई थमा देती है और हम उसके हाथों को छूने के लिए तरस गए। इस दुनिया में सबका एहसास अलग होता है और सबका व्यवहार अलग होता है। आँखों तो उसकी देखती हैं, पर सबके देखने का अंदाज अलग होता है। टूटा हूँ बेहद फिर भी जी भर के रोने नहीं देता। ये दर्द भी अजीब है मुझे खुद का होने नहीं देता। ये चांद मत पूछ मुझसे मेरे जगने का सबब, एक तेरा ही हमशक्ल है जो मुझे चैन से सोने नहीं देता। दिसंबर की एक सर्द रात बाकी है, चाहत की एक प्यारी सी मुलाकात बाकी है, एहसास के दरमियान जज्बात बाकी हैं, तुझे देखने का अपने साथ एक ख्वाब बाकी है। तुझे पाने की चाह मैं भूल चुका हूँ मैं खुद को, अब तुझे पाकर खुद को पाने की चाह बाकी है। अंधेरे से डर रहा हूँ फिर भी चल रहा हूँ, मंजिल की खबर नहीं फिर भी आगे बढ़ रहा हूँ। कोई तो जुगनू मिलेगा हम सफ़र के लिए, बस इसी उम्मीद में चल रहा हूँ। अंधेरे से डर रहा हूँ फिर भी चल रहा हूँ। फिलहाल तो सिगरेट साथ है, बाकी ऊपर वाले के हाथ में। दुनिया को भूल के खुद के सुकून के लिए निकल रहा हूँ।